देहरादून में सीएम तीरथ सिंह रावत की पत्नी कोरोना संक्रमित पाई गई। सीएम के डॉक्टर एनएस बिस्ट ने जारी किया हेल्थ बुलेटिन। तीरथ सिंह रावत की पत्नी रश्मि रावत कोरोना पॉजिटिव पाई गई। सूखी खांसी की शिकायत पर कराया गया था कोरोना टेस्ट। डॉक्टरों की निगरानी में होम आइसोलेशन में उन्हें रखा गया है। वहीं सीएम तीरथ सिंह रावत के स्वास्थ्य में तेजी से सुधार हो रहा है। सामान्य खांसी की शिकायत होने पर आज देर शाम डॉक्टर रश्मि रावत धर्मपत्नी माननीय मुख्यमंत्री उत्तराखंड का भी कोरोना टेस्ट कराया गया, जो कि पॉजिटिव आया है। उनमें अभी बाकी कोई लक्षण नहीं, उनको होम आइसोलेशन में रखा गया है। उनके सभी पैरामीटर स्थिर हैं। दूसरी तरफ माननीय मुख्यमंत्री जी के स्वास्थ्य में तेजी से सुधार होगा। जल्दी ही वह हम सबके बीच। तो सीएम तीरथ सिंह रावत की पत्नी रश्मि रावत कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। डॉक्टर की निगरानी में उन्हें होम आइसोलेशन में रखा गया है। तीरथ सिंह रावत की पत्नी कोरोना पॉजिटिव पाई गई, जिन्हें होम आइसोलेशन में रखा गया है। आपको बता दें, सूखी खांसी की शिकायत पर उन्हें कोरोना टेस्ट करवाया गया था, जहां पर वो कोरोना संक्रमित पाई गई हैं। वहीं सीएम तीरथ सिंह रावत के स्वास्थ्य की बात करें तो अभी फिलहाल उनका स्वास्थ्य में काफी तेजी से सुधार हो रहा है। वहीं ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता सुभाष गौड़ हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुभाष, सीएम की पत्नी कोरोना पॉजिटिव पाई गई, क्या कुछ फिलहाल उनकी हालत में स्थिति है? बिल्कुल, तीरथ सिंह रावत मुख्यमंत्री हैं उत्तराखंड के, और उनके जैसे ही पॉजिटिव वो आए थे, उसका वो क्वारंटीन हो गए थे। लेकिन अब उनके जो धर्म पत्नी हैं रश्मि रावत, वो भी पॉजिटिव आई हैं। कुल मिला के कहा जा सकता है कि जो उनकी जानकारी मुख्यमंत्री के जो डॉक्टर हैं एनएस बिस्ट, उन्होंने हेल्थ बुलेटिन जारी करते हुए जानकारी दी। हालांकि कल देर शाम को उनकी जो रिपोर्ट आई, उसके बाद ही ये जानकारी मिल पाई कि आखिरकार किस तरीके से वो लगातार पिछले कई दिनों से कई लोगों से मिल रही थी, चाहे वो भाजपा के लोग हों, काफी बड़े लीडर्स हों। कुंभ में पहुंचे थे वो श्रद्धालुओं से मिलने, साथ ही कई साधु संतों से भी उन्होंने मुलाकात की थी। और जैसे ही उनको खांसी जुकाम हुआ, उसके बाद उन्होंने अपनी जाँच कराई, लेकिन जांच में वो पॉजिटिव पाई गई। यानी कहा जा सकता है कि मुख्यमंत्री के साथ अब उनकी धर्मपत्नी भी कोरोना पॉजिटिव है। जी सुभाष, अगर बात करें मुख्यमंत्री की, तो अभी फिलहाल सीएम तीरथ सिंह रावत की हालत में कितना सुधार आया है? मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत अभी स्वस्थ हैं, ऐसी जानकारी उनके जो चिकित्सक हैं एनएस, उन्होंने हेल्थ बुलेटिन जारी करते हुए बताया। उन्होंने कहा कि अभी उनको हल्का बुखार तो बंद हो गया, लेकिन कहीं न कहीं हल्की खांसी उनको जरूर है और जल्द वो स्वस्थ हो जाएंगी। इसके बाद भी एनएस जो कि डॉक्टर हैं मुख्यमंत्री के, उन्होंने जानकारी देते हुए बताया। यानी कि कहा जा सकता है कि क्वारंटीन पीरियड जैसे ही मुख्यमंत्री का खत्म होगा, उसके बाद उनका एक बार फिर से कोरोना टेस्ट कराया जाएगा और उसकी रिपोर्ट के बाद ही आगे वो क्वारंटीन से बाहर निकल पाएंगे। जी चलिए सुभाष, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।